जय श्री महाकाल दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपने इस चमकदार पत्तियों के बारे में जो कि सिंगोनियम के नाम से जाना जाता है। आप इसे एरोहेड भी के नाम से भी जान सकते हैं। इसकी पत्तियां बहुत ही लश ग्रीन होती हैं। आप इसे पानी और मिट्टी दोनों में ग्रो कर सकते हैं। बस इसके पानी को आप हफ्ते 10 दिन में चेंज करते रहें, ये बहुत ईजीली ग्रो हो जाता है। अगर आप इसे मिट्टी में ग्रो कर रहे हैं तो इसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये इंडोर और शेड लविंग प्लांट है।